नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे हम कोरोना से बचने के लिए काढ़ा बना सकते हैं। तो काढ़ा बनाने के लिए जो हमारे घर में इजीली अवेलेबल चीज़ें हैं, आज हम उन्हीं से बनाना सीखेंगे कि कैसे हम बनाएं काढ़ा। तो दोस्तों, हर एक घर में आपको आपके घर में तुलसी के यहाँ पर जो मैंने लिए तुलसी के पत्ते लिए दोस्तों, और मैंने यहाँ पर दोस्तों ये लिए मुलट्ठी, लौंग, काली मिर्च और इलायची दोस्तों, आप अगर आपके पास मोटी वाली इलायची है तो मोटी ले सकते हो, अगर आपके पास छोटी वाली इलायची है तो छोटी ले सकते हो। और इसके बाद मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है, दालचीनी, सौंफ, और दोस्तों ये बड़ी अच्छी चीज़ है जो आप देखते भी हो, और इसका नाम है दोस्तों, ये दोस्तों गिलोय है। आपको ईजिली मिल जाएगी, किसी के भी घर में लगी हुई है। अगर आपके पास ये है तो भी ठीक है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। जो आपके दोस्तों आपके पास जो भी मिले, आप इनमें से किसी भी चीज़ का जो भी आपके पास घर पर है आप यूज़ कर सकते हो। साथ के साथ दोस्तों मैंने एक ऐसी चीज़ ली है जो हर एक के घर पे मिलेगी। हो सकता है कि किसी के घर पे मुलट्ठी ना मिले, किसी के घर पे अजवाइन ना मिले, लेकिन एक दो चीज़ें ऐसी होती हैं जो सबके घर पे मिलेगी। जैसे आपके सबके घर पे ज़्यादातर मिलेगी तुलसी के पत्ते में सबके घर पे मिलेंगे। और साथ के साथ यहाँ पर मैंने लिया है दोस्तों, ये मेरे पास हल्दी है, लेकिन ये कच्ची थी, मैंने इसको सुखा के घर की पीसी हुई हल्दी है। लेकिन अगर आपके पास किसी भी तरह की हल्दी जो मार्केट से है, आप वो भी यूज़ कर सकते हो। तब हम क्या करेंगे दोस्तों, इन सबको पानी में मिक्स करके उबालेंगे। तो चलिए आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो मैंने आपको मटेरियल दिखाया था, जो हमें चाहिए था तुलसी के पत्ते, मुलट्ठी, तो मैंने इन सबको पीस लिया है मिक्सी में। अगर आप चाहें तो आप भी ग्राइंड कर सकते हैं मिक्सर में, वरना अदरवाइज़ आप ऐसे ही डाल सकते हैं। तो अब मैं क्या करूँगा, इस मिक्सचर को जो मैंने ग्राइंड किया है, अब इसको पानी में डाल देंगे। और मान लीजिए जैसे हमने ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने पानी लिया और इसमें साथ के साथ मैंने कुछ और डाल दिया। जैसे यहाँ पर मैंने मुलट्ठी भी और दालचीनी डाल दी। अब साथ के साथ जो मैंने पीसा था, ये मेरा पाउडर था, मैं इसको भी ऐड कर दूँगा। अब इसको मैं पकने दूँगा दोस्तों। कम से कम मैं इसको इतना पकाऊँगा कि ये मेरा जस्ट ओनली आधा कप गिलास हो जाए। जैसे अभी मैंने यहाँ पर लिया तो 1 गिलास पानी, अब मैं इसको इतना पकाऊँगा कि ये आधा कप हो जाए। तो जब ये बन जाएगा दोस्तों, आप इसे पी सकते हो और आप इसे स्टोर भी करके रख सकते हैं। तो दोस्तों बड़ा इजी है, जो भी आपके घर में है, चाहे आपके घर में काली मिर्च है, लौंग है, इलायची है, तो आप इन सबको उबाल के काढ़ा बना सकते हैं। तो दोस्तों आई होप आप अपने घर में इसे ट्राई करें और बी सेफ। और दोस्तों मैं साथ के साथ इस वीडियो के माध्यम से आपसे एक रिक्वेस्ट और करना चाहूँगा कि आप घर से बाहर ना निकले, ऐसी चीज़ें आप अपने घर पर बना के यूज़ करें, ताकि आप कोरोना जैसी खतरनाक बीमारी से बच सकें। सो थैंक यू दोस्तों, और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके और जिनको नहीं पता कि काढ़ा कैसे बनाते हैं वो बना सकें। सो थैंक यू दोस्तों।